अस्सलाम वालेकुम। मेरा एक छोटा सा पैगाम है कि आप आग की आवाज़ सुन रहे हैं ना। इतना बता दूं कि जहन्नम की जो आग होगी ना, इससे 70 गुना ज़्यादा सख्त होगी और ज़्यादा ख़तरनाक आवाज़ होगी। इसके पास नहीं खड़े होने हो रहा, तो भी वक्त है आपके पास और मेरे पास। अल्लाह ताला हमें हिदायत दे।